सो गाइस ये है EGS V6V Pro हेलमेट इंटरकॉम, जिसे मैं पिछले 1.5 महीने से यूज़ कर रहा हूँ। काफ़ी यूज़फुल प्रोडक्ट लगा मुझे, सोचा कि आप लोगों को इसका रिव्यू दे दूँ। और एक ये बजट इंटरकॉम है जो कि आपको 3,500-4 हज़ार का ईज़िली मिल जाएगा। मैंने इसे ऑफलाइन मार्केट से परचेज़ किया था और मैंने इसके 2 पीस ऑर्डर किए थे, एक तो मेरे लिए और एक मेरी वाइफ़ के लिए, जो कि एज़ अ पिलियन बैठती है मेरे साथ बाइक में। और गाइस इसकी जो रेंज है वो लगभग 500 मीटर की है। हालाँकि 1 किलोमीटर का क्लेम रहता है इसमें, बट 500 मीटर तक मैंने इसे टेस्ट किया है और मुझे काफ़ी ठीक-ठाक वॉइस मिला था। और सबसे बढ़िया बात मुझे इस इंटरकॉम की ये लगी कि 1 साल की वारंटी मिलती है गाइस इसमें, और साथ ही ये वाटरप्रूफ भी है। IP67 की इस पे रेटिंग है, यानी कि 3-4 घंटे तक अगर हम इसे बारिश में यूज़ करेंगे तो कोई इश्यू नहीं आएगा। उसके अलावा भाई इसमें आप अपना फ़ोन भी कनेक्ट कर सकते हैं ब्लूटूथ से, और साथ ही में गाने भी सुन सकते हैं। इसकी जो साउंड क्वालिटी है वो भी मैं आपको वीडियो के एंड में अभी बता दूँगा। और एक और बात आपको बतानी थी भाई, इसको आप दूसरे ब्रांड के जो इंटरकॉम होते हैं उनके साथ भी कनेक्ट कर सकते हो, बट उसमें रेंज काफ़ी कम हो जाती है, लगभग 50 मीटर के आसपास की रेंज मिलेगी केवल। लेकिन अगर आपके पास EGS का ही दूसरा इंटरकॉम है तो उसमें आप 6 राइडर्स कनेक्ट कर सकते हो। तो काफ़ी यूज़फुल प्रोडक्ट है, अगर आप बजट इंटरकॉम ढूँढ रहे हैं तो ज़रूर से जा सकते हैं इस इंटरकॉम की ओर। मैंने इसे ब्लूटूथ से कनेक्ट कर लिया है और देखते हैं कि इसका साउंड क्वालिटी कैसा आ रहा है।